इसको लगाता है। बोलेंगे मेरे अंदर में। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो आज मेरा है मोटो व्लॉगिंग का हेलमेट माउंट। ये देखिए, खोल खोल के देखा था, डैमेज नहीं है, इसलिए खोल के देखा था। इसको लगाता है हेलमेट पर। आप सोच रहे हेलमेट कहाँ है? हेलमेट ये रहा, ये रहा हेलमेट। इसको लगाता है। अच्छी पैकेजिंग आई है। अच्छी फायर करते हैं। ये माउंट है, ये फोन होल्डर है, ये बोल्ट है। इसको लगाता है। इसको लगाता है। ये लग जगह इसमें हेलमेट बनाऊंगा। ये लग चुका है, देखो। ये लग चुका है। तो लगती है हम मारते हैं कैसे चलती है बाइक के साथ, देखते हैं।
वीडियो चल रही है, जल्दी वोटिंग वोटिंग चालू करेंगे। आप सोच रहे होंगे फोन क्यों लगा रहा है। सो कैमरा के लिए बजट नहीं है। जब कैमरा के लिए बजट हो गया, जब GoPro लगाएंगे इसमें। ये कोई कोई मैं सोचता हूँ वोटिंग वोटिंग मेरे अंदर में डिमोटिवेट हो रहा था, कैसे करूँगा क्या करूँगा। मैंने अपने आप को समझाता था, सो समझाता अपने आप को अंदर ही अंदर, कैसे करूँगा वोटिंग वोटिंग, वोट कैसे करूँगा, लोग कैसे क्या कहेंगे, क्या समझेंगे लोग। फिर थोड़ा हिम्मत करके कल वोटिंग वोटिंग चालू करेंगे। बहुत जल्दी वोटिंग वोटिंग चालू करूँगा, इससे मेरे साथ बने रहिए, मेरे सपोर्ट कीजिए प्लीज़, सपोर्ट कीजिए प्लीज। हाँ मेरे फ्रेंड, तो इसी के साथ फॉलो को पसंद करते हैं। सर आपको अच्छी लगी वीडियो, लाइक शेयर कमेंट कर देना।